on the second floor? Yeah. Look here, ma'am. एक मिनट मैं मिस कर आया आया सो विल यू जस्ट टेक योर पिक्चर्स एवरीथिंग लास्ट नंबर सर मैं यो मैं हूं मैं नहीं है And it's not too big size that I would color. And then it's not.
It's a really fun collection, and I was just speaking to you, and you were telling me how it's a young summer bride and more on the destination wedding kind of vibe. And I love it. I love pastel colors. I love summer colors. So for me, this is something that's amazing and perfect, and I would totally wear it for my friend's wedding. Yeah, like she said, this collection is our summer bride collection, mainly for the destination weddings. And you can see, humne sare pastel colors kare hain yahan pe. So it's easy, it's comfort, it's minimalistic and delicate. It's young and fresh, yeah. Which is what I love. For me, sare garments, dresses, gowns, lehengas, cholis, at the end of the day, if I'm not comfortable in it, you won't see the confidence, you won't see the happiness. But when I'm comfortable, when I feel good, when I feel like I look my best because of the clothes, then I don't know, it's just like every girl's dream, I guess. It's just fun, you feel like a princess. Thank you. So this is a lehenga choli. Did you actually want to talk about it? Yeah, I can describe it. So here we've done like a nice pretty pastel mint with a peach. This is called mirror work and gotapati work, which is very light, understated, but yet very, very effective. Something like this, you could wear it for a mehndi or a sangeet ceremony. Oh, for the clothes? Yeah, I was asking about my shadi. No. I was scared. No, but at the end of the day, you know, India is known for its weddings. Yeah. All your parents, I think, especially like the fathers of their daughters, want to go all out, want to spend that. So I think it's the perfect time to even release, especially like, your the collection. Summer collection, because right now we've just got into April and May, so it's nice festive time before the monsoons begins. For the next 2 months, we have a lot of weddings, but people want easy, fresh, light, comfortable clothes, especially if it's a destination wedding. So that is the idea and theme behind it. I'm very excited. At the end of the day, I'm working with my heroes like Kangana ma'am and Rajkumar sir. So I'm excited. What kind of experience was Kangana ma'am? She's amazing. They're both brilliant actors. So, you know, like, kaam to jaldi ho jata hai kyunki there are not many takes or retakes. So it's a lot of fun and I love her. She's my controversy hui thi Kangana ma'am ko lekar Manikarnika mein. To isme kuch bolna chahenge? Look, kuch problems I saw Manikarnika, I loved it. I know there were no problems on set. She was amazing and I can't wait to work with her whenever I do again. Thank you. Instagram since yesterday, Chandran, it's thank so you. Beautiful. Thank you. Thank you for coming. No, absolutely. I was looking forward to this so much. So is this your new summer collection? Yeah, it's the new summer collection. So it's simple and minimalistic and a lot of color pops. Thank you. So we have a couple of photos in there. Sorry. Sorry, guys. Okay. Yeah. Yes, ma'am. मैं एक देखते हुए अच्छा देखते Thank you.
Is it coming out fine this side or should we move there? We take one that side also. We take it there with the... Yeah, with the name and everything. Thank you so much. Okay, now we'll take it. That's it? I'll just say... Yeah, yeah, please go ahead. Thank you so much. कलेक्शन बहुत ही सुंदर है क्योंकि समर वेडिंग्स कलेक्शन है तो इसके जो कलर्स हैं वो इतने लाइट हैं और इतने समरी हैं कि इवन जब इतनी गर्मी है तो आप पहन के यू कैन फील ब्यूटीफुल एंड कंफर्टेबल एंड आई रियली लाइक इट. द कलर्स आर ब्यूटीफुल, द डिज़ाइन आर ब्यूटीफुल, बहुत ही अच्छा है. ऑनेस्टली मेरा फैशन सेंस बहुत मेरी मॉम के थ्रू आता है क्योंकि वो मेरी शॉपिंग में बहुत हेल्प करती हैं तो मोस्टली उनसे. एंड देन आई डोंट नो, मेरा खुद का ही है, लाइक जो मुझे अच्छा लगता है मैं पिकअप करती हूँ. फैशन इज़ फॉर मी अ वेरी पर्सनल थिंग. सो आई थिंक वो मुझे बता रही थी अपने डिज़ाइन के बारे में और उन्होंने ये कलर्स इसलिए यूज़ किए क्योंकि समर में लाइट और एयरी फील के लिए. तो इस बारे में वो मुझे बता रही थी और समझा रही थी कि उनके पैटर्न्स और उनके डिज़ाइन के पीछे क्या थाट प्रोसेस है. सो इट वॉज रियली नाइस ये जान के एक डिज़ाइनर क्या सोचता है जब वो डिज़ाइन करता है. इसमें से अगर कुछ लेके जाना हो घर में तो वो क्या होगा? और सेकंड वन किसके लिए होगा, किसको देना होगा? खुद के लिए हमेशा. और ये होगा इसके अलावा शानदार के बाद में एक और मूवी आ गई है जी, ओके मैं कितना बता सकती हूँ. बेसिकली एक स्वीट रोम कॉम काइंड फिल्म है और होपफुली इस साल के सेकेंड हाफ में आ जाएगी. हमने शूटिंग फिनिश कर दी, अभी एडिटिंग स्टेजेस पे है और इट्स जस्ट यू नो बेसिक फन बॉलीवुड बट इमोशंस के साथ, रिलेशंस के साथ और एक छोटा सा मैसेज भी है शायद, वो डिपेंड करता है ऑडियंस पर. सो ऐसी है. शायद से कुछ टिप्स मिले फैशन के बारे में? नहीं, अबाउट एक्टिंग. एक्टिंग के बारे में आई थिंक हमारी फैमिली हमेशा ऐसी है कि वी बिलीव दैट इट्स अ वेरी पर्सनल थिंग हर इंसान को, बट ऑब्वियसली उनको देख के मैं बहुत सीखती हूँ. यू नो देख के कि किस तरह से अपने काम के बारे में सीरियसली और कितनी शिद्दत से काम करते हैं. तो मेरे लिए भी आई थिंक ये मैंने अपने डैड से भी लिया है, भैया से भी लिया है, सबसे थोड़ा थोड़ा लेके मैं भी ट्राई कर रही हूँ. कभी शूट के लिए कितना एक्साइटेड है? ओ बहुत एक्साइटेड हूँ, मुझे तो कुछ भी नहीं पता है. मैं तो लाइक सिर्फ पिक्चर्स देख रही हूँ इंस्टाग्राम पे एंड आई एम लाइक रियली एक्साइटेड टू सी इट, वेरी एक्साइटेड. कुछ बात होती है शायद अबाउट फिल्म कभी? हम फिल्मों की तो बातें करते हैं बिकॉज फिल्मों की फैमिली है, लेकिन हम काम की ज़्यादा बात नहीं करते हैं बिकॉज हर इंसान इसी में है. तो काम की बात करेंगे तो घर आके फैमिली के साथ भी काम की बात करेंगे. सो ज़्यादा तो आजकल बच्चों की बातें होती है बिकॉज मेरे जो नीस और नेफ्यू इतने क्यूट हैं कि जब वो आस पास होते तो और किसी चीज़ के लिए कोई अफेक्ट ही नहीं होता, उन्हीं के साथ टाइम निकल जाता है. थैंक यू सो मच. थैंक यू.
am I going to look at? Camera. Okay, great. Ha, super. Hi, I'm Asha Khar. I'm at Pernia's pop-up studio today for Punita Grover's new summer bridal collection. Thank you. अरे बहुत खुश हूँ. ऑडियंस ने बहुत पसंद किया है, बच्चे बहुत खुश है, फैमिलीज बहुत खुश है. तो एज एक्टर्स, एज माई फर्स्ट फिल्म, हम भी बहुत खुश है. एटलीस्ट लाइक हार्डवर्क जब अप्रिशिएट किया जाता है तो बहुत अच्छा लगता है. कलेक्शन तो बहुत ही खूबसूरत है. इतने सारे वैराइटीज़ है कलर्स में, डिज़ाइन बहुत इंट्रिकेट है. एंड आई वुड सजेस्ट सबको, अगर आप सोच रहे हैं शादी मामले में कुछ भी, तो यहाँ पे आके ज़रूर एक बार कलेक्शन चेक करिए. आप नॉर्मली क्या पहनती हैं, क्या पसंद करती हैं? मैं लहंगा चोली पहनती हूँ. मैं एक्चुअली अभी भी शरारा पहना है मैंने, तो मैं ये भी पहनती हूँ. दिस वुड बी माई फर्स्ट चॉइस. फैशन कम्फर्टेबल फील करती हूँ मैं डेनिम में या तो पजामा में. ये तो बहुत कम्फर्टेबल है, आप किसी से भी पूछ लो यही बोलेंगे. अदरवाइज ऑल्सो आई रियली लाइक कॉटन कुर्तीज. सीजन के हिसाब से, अब तो बहुत गर्मी है, आप मुंबई में हैं, तो मैं कॉटन कुर्तीज़ ज़्यादा प्रेफर करती हूँ. अगर इसमें से कुछ लेके जाना होगा आपको, तो किसके लिए होगा, क्या होगा? आई थिंक जो मैंने अभी पहना मैं यही लेके जाऊँगी, मेरा फेवरेट कलर है. और अगर किसी को गिफ्ट देना हो, कौन सी क्वेश्चन होगी? डिपेंड्स उनको क्या पसंद है. अगर मैं कुछ चूज करना चाहूँ तो दिस इज रियली प्रीटी, लव दिस कलर. आज जंगली के बारे में बात करूँगा, किस तरह का रहा बॉन्डिंग हो, और काफ़ी हार्ड वर्किंग करता था. बहुत ही ज़्यादा अच्छा था वो. बहुत पेशेंट है, बहुत गिविंग है एज एन एक्टर. हम लोग बहुत ज़्यादा यू नो मार्शल आर्ट्स और फूड के बेसिस पे बहुत कनेक्ट हुए. और हर शॉट से पहले वो बहुत ही ज़्यादा मोटिवेटिंग है. वो लाइक अच्छा तो अच्छा कर रही है, ये बहुत अच्छा जा रहा है, तो ऐसे ही है, सही ट्रैक में है. तो हर सीन के पहले जब आपका को स्टार इतना मोटिवेट करता है ना, तो ऑटोमेटिकली आपने जो इनहिबिशंस है, जो कि वो नर्वसनेस है, वो मर जाता है. सब हार्डवर्क के बाद में जब पब्लिक रिव्यू आया था, उस वक्त क्या चल रहा था माइंड में, जब सारे पॉजिटिव आ रहे थे? देखिए पॉजिटिव भी थे, नेगेटिव भी थे, इट्स अ पार्ट एंड पार्सल. उसके लिए ज़्यादा तो पॉजिटिव थे, मैं खुद गया था. कैसा लगा आपको? मैंने बहुत खुशी तो बहुत हुई. आई मीन बहुत ओवरवेलमिंग भी था. हमने 2 साल मेहनत की, हमने शूट स्टार्ट की थी 2017 में दिसंबर से, तो अब जाके मूवी आई एंड सबकी मेहनत रंग लाई, तो इससे बढ़िया मैं और क्या बोलूँ. विद्युत जो है नॉर्मल फिटनेस के लिए माने जाते, क्या क्या टिप्स मिली फिटनेस के लिए? बहुत सारी मिली है. एक्चुअली मैं भी एक एनसीसी कैडेट थी. नहीं ऐसा सी, वो तो क्या है, वो सब खाते हैं, लेकिन उनका एक कोई एक सिर्फ फिट प्लान नहीं है कि 6 बजे उठ के वर्कआउट करनी है, 7 बजे उठ के करना है. हम लोग 18-18 घंटे शूट ख़त्म करते थे, हम लोग वापस जाते थे, वो सीधा जिम जाते थे, और हम लोग गुलाब जामुन ढूंढते हुए निकल जाते थे किचन पे. तो दैट्स वन थिंग दैट ही टोल्ड मी वाज लाइक, टाइम कुछ भी हो, जस्ट मेक श्योर अगर तुम फर्स्ट हाफ के डे में काम कर रहे हो, तो सेकेंड हाफ में एटलीस्ट 30 मिनट कुछ काम करके उसको यू नो बैलेंस आउट करो. मैं भी एक एनसीसी कैडेट रही हूँ, मैं भी बहुत मार्शल आर्ट वगैरह करती हूँ, तो मैं फिंगर पुशअप्स भी करती हूँ. तो वो बोलते रहते हैं अभी 5 उंगली से ना, अभी 3 उंगली पे जाने का अभी टाइम आ चुका है, तो मेहनत कर हो जाएगा. आ तो रहा है अभी तक, मैं वेट कर रही थी रिलीज होने का. अभी है फिलहाल स्क्रिप्ट, तो कुछ जल्दी लॉक हो जाना चाहिए. कुछ नहीं दे सकती, लॉक हो चुका है. नहीं दे सकती कुछ भी अभी, जब आएगा तो आप सबको पता चल जाएगा. थैंक यू. थैंक यू.
just amazing collection. It's beautiful and so handy. And some of them, kuch patterns mein dupatta nahi hai, so they have capes. And it's beautiful summer collection. So I think it's called Summer Bride. And it's everything a bride would want. I think I'm so amazed to see that ki yahan par aapko sirf aana hai, head to toe. You just have to pick up stuff and that's it. So they have jutis, they have this, of course, beautiful dresses, they have portly bags, and of course they have jewelry. So I think you don't need to go anywhere, yeah? This is so beautiful. What? Sorry. So what I am wearing is a beautiful, very comfortable, of course, one of the collection from Summer Bride, and this has a beautiful lehenga skirt, and of course, jo mujhe sabse zyada pasand aaya uski chuni hai. So delicate, so beautiful, yet so glamorous. So I am completely in love with this what I'm wearing. मुझे इंडियन के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं, बट आई लव इंडियन. तो ये जो इतनी अच्छी चीज़ें दिखाई दे रही हैं, मैं ये सोच रही थी इसको पहना कहाँ जाए, अब किसकी शादी आने वाली है नेक्स्ट. सो आई वाज जस्ट एक्चुअली वंडरिंग, क्योंकि आई डोंट नो, आई वांट टू वेयर एटलीस्ट वन टू ऑफ देम. इट्स सो ब्यूटिफुल एंड डेफिनेटली यू फील लाइक अ प्रिंसेस यू आर वेयरिंग ऑल दीज. सो आई वाज जस्ट थिंकिंग कि कहाँ पहना जाए, मैं इसको किस तरह से यूटिलाइज कर सकती हूँ. मैं इसी में घर जा रही हूँ. सो दिस माइन, आई एम टेकिंग दिस होम. आई एम सॉरी, आई एम वेरी ग्रीडी, आई एम वेरी सेल्फिश. मैं इसमें से किसी को गिफ्ट नहीं दूंगी, मैं खुद अपने लिए रखूँगी, तो गिफ्ट का सवाल नहीं होता इसमें. ओह यस यस यस, मेरी कार का एक्सीडेंट हुआ था, बहुत बुरा वाला. एंड कुछ 14-15 लड़के थे भांग के नशे में डेफिनेटली, एंड मेरी गाड़ी के ऊपर चढ़ गए, हमारा विंडस्क्रीन तोड़ दिया. आई वाज देयर विद माय किड्स इन दैट कार. थैंकफुली बच्चे, ड्राइवर, स्टाफ सब था उस कार में. सो आजकल मैं एक स्पेयर कार में घूम रही हूँ, और कभी कभी ओला उबर जिंदाबाद. बट या कार गई है गैराज में बनने के लिए, और 2-4 दिन में आएगी. बट इट वॉज़ अ वेरी बैड इंसिडेंट एक्चुअली, सैड. हम अल्कोहल टेस्ट तो करते हैं, एंड हमारे शहर में अल्कोहल पीकर उतना क्राइम नहीं होता, बिकॉज 365 डेज चलता है अल्कोहल. बट एक होली के दिन पर आई डोंट नो, पीपल गो मैड. आई डोंट नो भांग का टेस्ट कैसे किया जाए. अगर हमारे यहाँ पर सुविधा हो तो ज़रूर करना चाहिए भांग का टेस्ट. आई थिंक कोई इंजरी तो नहीं हुई. नो, थैंकफुली मुझे सिर्फ छोटा सा कार चुपा, बिकॉज मेरा विंडस्क्रीन तोड़ दिया था उन लड़कों ने. बट या, ऑल गुड. A lot of turmoil was happening in my personal life and stuff like that. Then I was on a maternal leave, I had 2 daughters, and now finally I'm back on track and back as ever to work. So yeah, a couple of things are working out, working on a couple of things, going on. Thanks.